ममता और बलिदान। एक माँ अपने छोटे बच्चे के साथ नदी किनारे थी। अचानक उसका पैर फिसला और दोनों तेज बहाव में बहने लगे। पास बैठी एक बिल्ली ने देखा और झटपट नदी में कूद गई। माँ बच्चे को बचाने की कोशिश कर रही थी, मगर पानी के थपेड़ों से हार गई। बिल्ली ने बच्चे को किसी तरह किनारे तक पहुंचाया, मगर खुद गहरी चोट खा बैठी। तभी बच्चे का पिता वहां पहुंचा। पत्नी को खोने का दुख था, मगर जब उसने अपने बच्चे को बिल्ली की गोद में सुरक्षित देखा तो उसकी आंखें नम हो गईं। उसने बिल्ली को उठाया और कहा, अब तू हमारे परिवार का हिस्सा है।